स्पीकर ख़राब हो गया था इसका, रिंग जो देता था बीप, तो हम दूसरा लगा रहे हैं मल्टीमीटर का। बस बीप पे ऑन करके सही हो गई। हमने ये 2 मल्टीमीटर आज हमने रिपेयर किए हैं, देख सकते हो ये दोनों ही चल रहे हैं। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना हमारे चैनल।